हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नॉट स्पोर्ट मींस नॉलेज एंड टेक स्पोर्ट। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे मदरबोर्ड के बारे में। अगर आप अपना नया पीसी बिल्ड कराने जा रहे हैं या फिर पुराने को अपग्रेड कराने जा रहे हैं तो आपको मदरबोर्ड के बारे में जरूर पता होना चाहिए कि आपको कौन सा मदरबोर्ड चाहिए या आपके कैबिनेट में कौन सा मदरबोर्ड आएगा। तो इसी के बारे में आज की ये वीडियो है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए ताकि आपको मदरबोर्ड के बारे में पता चल सके। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन तरह के मदरबोर्ड्स के बारे में। वैसे टाइप्स मदरबोर्ड की इससे बहुत ज्यादा होती हैं, बहुत तरह के मदरबोर्ड्स मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन ये तीन एक तरह से मेन टाइप्स आ जाती हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारे सबसे छोटे मदरबोर्ड से, यानी कि मिनी ITX से। वैसे इससे छोटे और अवेलेबल हैं, लेकिन हम वैसे इससे स्टार्ट करते हैं क्योंकि मार्केट में ये तीन ही तरह के ज्यादा बिकते हैं या फिर ज्यादा यूज किए जाते हैं। तो मिनी ITX मदरबोर्ड दोस्तों एक बहुत ही छोटा मदरबोर्ड होता है जो 170 to 170 mm का होता है सिर्फ। और इसमें जो है आपको दो रैम स्लॉट्स मिलती हैं, यानी कि आप इसमें दो रैम्स इंस्टॉल कर सकते हैं। दोनों आप 8-8 GB की भी इंस्टॉल कर सकते हैं और 16-16 GB की भी यूज कर सकते हैं। तो वैसे में इसकी रैम जो है वो तो इसमें बिल्कुल ओके है, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है दोस्तों। इसमें जो PCI स्लॉट्स होते हैं जिनमें आपका ग्राफिक कार्ड, आपका इंटरनल मॉडेम या फिर आपका साउंड कार्ड लगता है, वो सिर्फ एक ही होता है। यानी कि आप इसमें सिर्फ एक ग्राफिक कार्ड लगा सकते हैं या फिर साउंड कार्ड एक लगा सकते हैं। लेकिन अगर आपको ग्राफिक कार्ड भी बड़ा लगाना है तो इस मदरबोर्ड में उसके लिए जगह ही नहीं है। तो इसमें सिर्फ एक छोटा आप ग्राफिक कार्ड लगा सकते हैं। और इसका जो प्राइस है वो होता है 4000 to 10,000 के बीच में। तो अब हम दोस्तों बात करते हैं हमारे सेकंड मदरबोर्ड के बारे में, यानी सेकंड मदरबोर्ड की टाइप के बारे में। इसमें आता है माइक्रो ATX। ये माइक्रो ATX में भी दोस्तों साइज इसका 244 x 244 mm होता है, यानी कि इसका साइज मिनी ITX से थोड़ा ज्यादा होता है, लेकिन इसमें भी ये स्क्वायर की फॉर्म में ही आता है। और इसमें जो है आपको 4 तक रैम स्लॉट्स मिल सकती हैं और 4 तक ही PCI स्लॉट्स भी मिल सकती हैं। तो ये जो है वो मिनी ITX से थोड़ा बेहतर हो जाता है, थोड़ा नहीं बल्कि बहुत ज्यादा बेहतर हो जाता है, क्योंकि उसमें आपको एक ही PCI स्लॉट मिलती थी। तो इसमें आप दो ग्राफिक कार्ड भी लगा सकते हैं साथ ही में, या फिर आप एक ग्राफिक कार्ड, साउंड कार्ड और इंटरनल मॉडेम भी लगा सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हम स्टैंडर्ड ATX की। इसका साइज होता है 305 x 244 mm, यानी कि ये उन दोनों से बड़ा है। और इसमें आपको रैम की स्लॉट्स भी 4 से 8 तक मिल जाएंगी और इसमें PCI स्लॉट्स भी 7 तक हो सकती हैं, यानी कि ये उन दोनों से बहुत ज्यादा स्लॉट्स रखता है। और इसका जो साइज है वो भी बड़ा होता है, जिसके कारण आपको इसके लिए कैबिनेट भी बड़ा खरीदना पड़ेगा। और जिस वक्त आप अपना कैबिनेट खरीद रहे हो तो उस वक्त आपको अपने मदरबोर्ड का साइज ध्यान में रखना होगा। बेसिकली इसमें जो 8 रैम स्लॉट्स हैं उनका कोई यूज नहीं होता, तो हमारे लिए ये ज्यादा यूजफुल नहीं है। लेकिन जो बड़े, जिनको ज्यादा अच्छा कंप्यूटर बिल्ड करना है, बहुत ही ज्यादा अच्छा कहूंगा मैं, उनके लिए ये अच्छा हो सकता है। लेकिन फिलहाल के लिए हमारे लिए शायद माइक्रो ATX बेटर हो, या फिर ATX के जिनमें कम स्लॉट्स होते हैं वो वाले मदरबोर्ड्स हमें लेने चाहिए। तो होप करता हूं दोस्तों आपको मदरबोर्ड के बारे में पता चल गया होगा, तो इसकी टाइप्स के बारे में पता चल गया होगा। तो आप अपने कैबिनेट के हिसाब से अपना मदरबोर्ड खरीद सकते हैं। और इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज इसे लाइक एंड शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।